अच्छा ये बताओ, मैंने पीहू का बर्थडे मनाया तो मुझे ऐसा लगता है कि मुझे दुकान से खरीद के लाया गया। मैं दुकान से आया हूँ और मुझे अच्छा नहीं लगा यहाँ के। मुझे पीहू जो है, पीहू मुझे पटक पटक के खेलती है, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। हाँ, ये जो पीहू नाम की लड़की नहीं है वो मुझे पसंद करती है। और दो बिल्ली भी है घर में। ये जो बिल्ली है मुझे नोच के परेशान कर देते हैं। ऐसा लगता है मैं सो जाऊं। बताओ मैं क्या करूं? सोनी नहीं है, क्या करूं मैं? आई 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 माय नेम इज वाई। क्या एक काम करूं, मैं थोड़ा छुप लेता हूँ जरा। मैं आँख मत पाऊँ क्या? टिंग टिंग टिंग। नाक मत पाऊँ। कुंग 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 कुंग। मेरे आँखों में, मेरे आँखों में, मेरे आँखों में मजे वाली बात है। ओ हो मैं हूँ डॉन, मैं हूँ डॉन। ओ दीदी जी, बर्तन मत खटकाओ, मैं थोड़ा सेटिंग करवा रहा हूँ। आपको समझ नहीं आता जब बर्तन के लिए मना किया हूँ? आप थोड़ा जल्दी नहा के आइए और चाय बनाइए, क्योंकि मुझे चाय पीने की इच्छा हो रहा है। मैं स्मार्ट दिखता हूँ कि नहीं दिखता हूँ? देखो जरा मुझे। अच्छा बताओ, मैं अभी क्या रोल कर सकता हूँ? बताओ जरा। तो चीज बड़ी है, मस्त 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 मस्त। टिंग डिंग टिंग डिंग। ओ ओए, पीहू टट्टी कर दी है, जाओ उसको जल्दी बदल क्या। पीहू टट्टी करती है, पीहू टट्टी कर दी है। ए बिल्ली, ए बिल्ली, ए बिल्ली साइड हो तुम। ओ बिल्लू, साइड हो जा तुम। अरे यार तुम कैसे करते हो बिल्लू? मुझे अच्छा नहीं लगता।